देखिए, देख रहे हैं आप ये थंब और जो जॉ है, अपर जॉ और लोअर जॉ, इसका जो जॉइंट है कान के नीचे, अगर इसमें प्रेस करेंगे और मुंह खोलेंगे बंद करेंगे, खूब मुंह खोल लें और कान की तरफ कट कट की आवाज़ सुने। ये मैं इसलिए कर रहा हूँ कि जिस तरफ कान में लग रही है, सीटी बज रही है, घंटी की आवाज़ आ रही है, साए साए की आवाज़ आ रही है, 24 घंटे पंखा सा चल रहा है, टिनाइटस टिनिटस की बीमारी, बहुत सारी वीडियोस दिए हैं मैंने। मैं पेशेंट हूँ इसका, मेरे ख्याल से पिछले 10-15 सालों से। मगर अगर इस टाइप की चीज़ें करते रहते हैं तो देखिए ये एक लाइलाज बीमारी, वर्ल्ड वाइड डॉक्टर्स जो कहते हैं वो कहते हैं कि बस इसकी आदत डाल लीजिए, ये ऐसा रोग है, ठीक हो गया तो हो गया, नहीं हो गया तो भगवान मालिक है। मुझे अच्छा नहीं हुआ, मगर ये ज़रूर बार बार कहता हूँ कि मुझे करता हूँ तो रिलीफ होता है। एक तो नंबर वन ये चीज़, अपर जाओ लोअर जाओ ये कीजिए। उसके बाद में कानों को खूब अच्छे से दबाइए। और ये तो सब बताते हैं खूब घिसो वो करो, सब करते रहिए, मगर इसके अलावा एक मैंने चीज़ दी थी, वैक्यूम क्रिएट कीजिए दोनों कानों के बीच में और हमिंग कीजिए। ऐसे कीजिए जैसे उसमें फट की आवाज़ आती है। और बाकी इतनी सारी एक्सरसाइज है, जिसको जो अच्छा लगे करिए। डिस्क्रिप्शन में टिनिटस की पूरी प्लेलिस्ट बना दी थी, बहुत सारे वीडियोस दिए हुए हैं, किससे आपको लाभ मिले। और फिर ये बार बार कहता हूँ कि अपने डॉक्टर की, जो आपके फिजिकल मैनेजमेंट एक्सपर्ट हैं, उनकी एडवाइस के बिना कभी भी प्रोसीड न करें, क्योंकि लाभ के स्थान पे हानि भी हो सकती है। और कान में तेल डालना, कान के पर्दे को, जो आपका हेयर ड्रम है उसको सुरक्षित रखना है, आपके अपने हाथ में है। इससे मुझे बहुत रिलीफ मिला। एक तो इससे मैं हमिंग करता हूँ, मतलब भगवान का नाम लीजिए, मैं तो ओम का जाप करता हूँ, ओम होता है ना ओम, और फिर रा और ओम को जोड़ देता हूँ। इसके वीडियोस भी दिए हैं मैंने, राम को ओम को कैसे जोड़े, जैसे ओम, कान में खुजली होने लगे, और जब खुजली होने लगे ना तो ऐसे खुजाइए, मतलब अप एंड डाउन एंड लेफ्ट एंड राइट, फॉरवर्ड बैकवर्ड, फॉरवर्ड बैकवर्ड। और ये बस, तो इस तरह करते रहिए। देखिए कानों के, ये जो कानों के ये है ना, ये खूब होठ ऊपर कर लीजिए, खूब खींचे, तो इससे चेहरे में भी जो थोड़ा सा वो आएगा। और टिनिटस, कान की जो ये समस्या, पर्टिकुलर सुनने की प्रॉब्लम है, मैं समझता हूँ इससे रिलीफ मिल जाए। और बाकी मिलना ना मिलना डिपेंड करता है आपके भाग्य के ऊपर, अपने कर्म के ऊपर, पुरुषार्थ के ऊपर।